में जो Cover me! समय से लगवा दिए गए आंकड़े 20 अप्रैल फलाना फलाने के हैं और ये समझने की सहायता करेंगे कि वैक्सीन लगवाने के बाद संक्रमण का प्रतिशत कितना रहा। बहुत सारे टुकड़ाओं में वैक्सीन मतलब जिले में अब भाई इसमें ये कहने का मतलब है कि लोग कह रहे हैं कि वैक्सीन अच्छी है कह रहा है वो कह रहा है जो लोग अब ये इसमें आंकड़े Team के match, हिसाब let's से और go. इसमें जो आंकड़े हैं वो वैक्सीन की फर्स्ट डोज देने के बाद पॉजिटिव फर्स्ट डोज आया है भाई 0.04% और कोविशील्ड की फर्स्ट डोज लेने के बाद आया 0। और देखो भैया कौन सी अच्छी भाई कोविशील्ड अच्छी भाई ये वो तो समझ में आ रही है The blue team has scored for the first कोविशील्ड की time! कम परसेंटेज है इसका मतलब कम भाई पॉजिटिव Enemy को down! वैक्सीन पागल ही भाई ये केस क्या है सवाल है भाई 20 अप्रैल की बात है 93,436 डोज लग गई है Target down! ये 20 अप्रैल को इतनी लगी लास्ट टोटल इंडिया में इंडिया और पता नहीं इसके तो लग जाएंगे 30 लाख का तो I मुझे need a स्टेट का weapon! है भाई इंडिया का 30 लाख का है बेटा 93 लाख का भाई भाई Reloading! 93 लाख कोविशील्ड से 1 करोड़ लग गई 1 करोड़ 3,02,745 एक दिन में बहुत ही 1 करोड़ यार पूरे इंडिया में अच्छा ये टोटल होगा भाई इसमें भाई 17,145 लोग कोविशील्ड में 4,208 कितना बड़ा Expired! 1 करोड़ भी नहीं 10 करोड़ कोविशील्ड और सेकंड डोज देने के बाद भाई परसेंटेज बढ़ गई पूरी 0.50 मतलब बेस्ट ही होता है मेरे भाई तो मिल रही है जरूर लगवाओ Reloading! Dead! Killing spree for the red team! The red team's streak ये भाई मैसेज बात नहीं has करता है just been terminated! Kill! The blue team is in the lead! Cover me! No mercy! Reloading! Cover me! Reloading! Clear! Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end! No mercy! Enemy down! Cover me! Dead! No mercy! Reloading! Great, you're about to win. The blue team is about
about to win. Killing spree for the blue team. The blue team's streak has just been put to an end. No mercy. तो भाई ग्लिच में आ गया बंदा। Reloading. Blue team. एक बंदा ग्लिच में है फैन से दिखा नहीं रहा। देखता है। बुरी ओ भाई